मेरे बहन का तो आज हाथ ही कट गया। आज सुबह सुबह बहन बारबी, मैंगो और स्मोकी को लेके खेल रही थी, लेकिन इन तीनों का ही नाखून इतना ज्यादा बड़ा हो गया था कि नाखून लग के ही बहन का हाथ कट गया। तो मैंने भी इन तीनों को पकड़ के फटाक से इन तीनों का नेल ट्रिम कर दिया। और नेल ट्रिम करने के दौरान मेरा बारबी तो एकदम से गुड बॉय बन जाता है। ये धीरे से बिस्तर पे लेट जाता है और मैं धीरे धीरे करके बेबी नेल ट्रिमर से इसका नेल ट्रिम कर देता हूँ। लेकिन दूसरी ओर मैंगो को अपना नेल ट्रिम करना बिल्कुल भी पसंद नहीं। फिर भी मैंने मैंगो को जबरदस्ती पकड़ के उसका नेल ट्रिम कर ही दिया। और नेल ट्रिम होने के बाद तो मैंगो मेरे ऊपर बहुत ही ज्यादा गुस्सा करने लगा। तो मैं तो गया मैंगो का गुस्सा शांत करने। और अगर आप लोगों को भी बर्ड्स का नेल ट्रिमर चाहिए तो वीडियो के लेफ्ट साइड में लिंक ऐड है, आप लोग एक बार जरूर चेक